क्या हुआ? कट गया वाला पानी वाला हो जाएगा नीचे ऊपर चलो ना बाहर के देख ले जाओ कटल नीचे के ऊपर कहो काका कहाँ तू फाका करे ले रहा है? कहाँ फाका करे ले रहा है? कहाँ काम करवा है? काम निकाल चलें तीन गाड़ी कर लो हम तो बता रहा अच्छा खरखुर नहीं करते सोच से खरखुर होगा इधर से टूट गया होगा। देखिए अब दिक्कत क्या हो रहा है, हमको साल भर होता है, हम अपने से आके साल भर तो हुआ नहीं गारंटी कारण कि साल भर रहेगा ना ये तो चमचमाएगा नहीं ठीक है। शोल्डर इतना नहीं बताएगा फ्रेश। रही बात कॉन्ट्रेक्टर का